हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। सो गाइस, आज मेरे पास एक पार्सल रिसीव हुआ है। इसमें क्या है मैं आपको दिखाऊं। ये है राइस फेस वॉश विद राइस वाटर फॉर द ग्लास स्किन और ये 100 ml में आता है। और मम्माअर्थ के प्रोडक्ट आपको लोकल शॉप, फ्लिपकार्ट, अमेजोन और पर्पल पर मिल जाएंगे। और गाइस, मैं इसकी बात करने जाऊं तो ये है राइस फेस वॉश विद द राइस वाटर एंड ये है फॉर द ग्लास स्किन एंड ये 100 ml में आता है। और ये है वॉन्ट्स टू अचीव ग्लास स्किन बट टू नॉट वेयर यू आर स्टार्टेड वी आर कॉट योर इंट्रोडक्शन ममाअर्थ राइस फेस वॉश दैट इज द डीपली क्लींजिंग एंड ग्रेस लिविंग योर स्किन्स द वे टू रिफ्रेश। सो गाइज, अभी मैं इसको इस्तेमाल करके दिखाती हूँ। और ये आपको हेल्प करती है आपकी स्किन अगर डैमेज है या फिर नरिशिंग करने में, मॉइस्चराइजर करने में आपको ये हेल्प करता है ममाअर्थ का फेस वॉश। और मैं इसकी बात करने जाऊँ तो इसको आप जेंटली क्लींजिंग स्किन, हाइड्रेटिंग स्किन, ब्राइटनिंग स्किन टून एंड मेड इन सर्टिफाइड है। और गाइस, इसमें विटामिन ई भी मौजूद है जो कि हमारी डैमेज स्किन को अच्छे से संवारता है और बहुत ही अच्छे से ग्लासी टोन में लाता है। और बात करूँ, इसमें ग्लिसरीन भी आता है, प्रोव्यू टू बी प्रोटेक्ट होमसेंट एंड द लॉस ऑफ द हाइड्रेटिंग कीपिंग इन स्किन मॉइस्चराइजर टू। ममाअर्थ के सारे प्रोडक्ट प्लास्टिक पॉजिटिव है और इसके प्लान्स 2025 में 1 मिलियन तक होने वाले हैं। सो गाइज, आप इसको आपके आसपास से किसी भी शॉप से भी बाय कर सकते हो। सो गाइज, और ऑनलाइन बाय करने से आपको 20% ऑफ भी मिलेगा, जैसे कि अमेज़ॉन, फ्लिपकार्ट, ममाअर्थ की पर्सनल वेबसाइट और नायका से। तो सो गाइज, आप देख सकते हो मेरे फेस पर तो ये पहला वाइटी फॉर्म में दिखता है, बट आफ्टर वॉश करने के बाद ये कुछ इस तरीके से हो जाता है, अपने चेहरे पर ब्लेंड अच्छे से हो जाता है और अपनी स्किन को डैमेज होने से भी बचाता है। ये जो है ना, उसको थोड़ा सा अमाउंट में लेना है और इस तरीके से आपको जेंटली मसाज करना है। और मैं आपको बता देती हूँ इसके बाद भी हम उसकी मतलब नाइट क्रीम लेने के बाद कैसे मसाज करते हैं वो भी मैं आपको दिखा दूँगी आगे। तो गाइज़, आप हमारे साथ बने रहे और हमारी हिचकी भी एंजॉय करें, क्योंकि हमें बहुत ज़्यादा हिचकी हो रही थी। इसके बाद हमने इसकी क्रीम से बहुत अच्छे से मसाज किया अपने फेस को। तो गाइज़, आप भी अपने फेस की ऐसे ही केयर करिए और हमारे साथ बने रहिए। ओके गाइज़, वो प्रोडक्ट क्या है मैं आपको पहले भी दिखा चुकी हूँ। ये है ममाअर्थ का प्रोडक्ट और ये है विटामिन सी डेली ग्लो फेस क्रीम। सो गाइज़, आप इसको इस्तेमाल कर सकते हो एवरीडे। और ये गाइज़ है। और हाँ गाइज़, मैं ये भी बता देना चाहती हूँ कि आप अगर इसको ख़रीदना चाहते हो तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। वो लिंक ओपन करके आप ये प्रोडक्ट बाय कर सकते हो। और हाँ गाइज़, ये एकमात्र इंडियन ब्रांड है, ठीक है। और हाँ गाइज़, ममाअर्थ का जो प्रोडक्ट है अमेज़ॉन, फ्लिपकार्ट, नायका, कहीं से भी आप खरीद सकते हो, ठीक है गाइस। तो मैं आपको इसका लिंक प्रोवाइड कर दूंगी। और हाँ गाइस, आप मेरी लिंक ओपन करके अगर ये प्रोडक्ट खरीदना चाहते हो तो आपको 20% ऑफ मिलेगा, ठीक है। तो गाइस, बस मैं आज अब फेस वॉश के बाद हम क्रीम कैसे इस्तेमाल करते हैं वो देख लो आप।
सो गाइज आज का वीडियो यही तक था। हम मिलते हैं आपको न्यू वीडियो के साथ, न्यू व्लॉग के साथ, नए ट्यूटोरियल के साथ, और आपको बहुत कुछ दिखाना है। बहुत सारे मेरे व्लॉग्स आने वाले हैं और नए नए व्लॉग्स आने वाले हैं, पर मैं सोचती हूँ नया चैनल खोलूँ या ये एज अ प्रमोटर चैनल रख लूँ। ओके गाइज, बाय एवरीवन, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।